is less echo, even no echo is there, and I can feel through my ears that some sound changes is there, so I feel better than before. टीचर भी बोल रहे हैं हाँ जी इम्प्रूवमेंट हुई है, स्टूडेंट्स भी बोल रहे हैं इम्प्रूवमेंट हुई है, तो हम आगे वाले रूम्स में भी हमारे जो और भी स्टूडियो हैं उनमें भी ये सॉल्यूशन करवाने की कोशिश करेंगे।